ना बम खरीद लाया है हम लोग। बम खरीद के लाया है। बम खरीद के लाया है। ये देखो ये सेल है। इसमें क्या होता है? ये सेल है। इसमें क्या होता है? आसमान में जाकर ये फट जाएगा। आसमान में जाकर क्या होगा? फट जाएगा और चरकी हो जाएगा। चरकी हो जाएगा। अच्छा अच्छा ये देखो अच्छा रॉयल स्काई लिखा है। ये देखो, अच्छा। रॉयल स्काई। इसका एक पीस का प्राइस क्या है? इसका एक पीस का प्राइस है 40 रुपया। 50 रुपया। ये क्या है? इसमें क्या होता है? नीच पे फटेगा हाँ। और आसमान में जाके तारा हो जाएगा। तारा हो जाएगा। अच्छा वो वाला क्या है? ये क्या है? इसमें क्या होता है? इसमें होता है ये बटरफ्लाई के ऊपर से भी जा सकते हैं, यहाँ से भी जा सकते हैं, नीचे से भी जा सकता है। अच्छा। कहीं से भी जा सकता है। ये आसमान में बटरफ्लाई की तरफ जाता है। अच्छा ये देखो यहाँ पर है, ऐसे होता है। दोस्तों और हमारे पास है जनरेटर। इसमें क्या होता है? इसमें होता है इसको जलाने के बाद धूप करता है। जनरेटर की तरफ होता है। इसका प्राइस क्या होता है? एक प्राइस होता है 30 रुपीज। 30 रुपीज। हाँ 30 रुपीज। अच्छा और ये देखो ये है एंग्री बर्ड। क्या होता है इसमें? इसमें होता है इसको मैं नहीं जानता अभी भी। इसको जलाया नहीं है अब? जलाया नहीं। तो बोला नहीं है दुकान से कुछ आपको? नहीं, क्या नहीं। होता है या क्या नहीं होता है? नहीं कुछ बोला? इसको होता है कुछ भी होता है, दिखा जाएगा रात में। देखा जाएगा। अच्छा इसका प्राइस है 20 रुपीज। अच्छा सॉरी इसका प्राइस है 10 रुपीज और इसका प्राइस है 20 रुपीज। ये है स्पिनर। इसको इसमें नया कलर रहता है। इसको जलाने के बाद कलर आता है बहुत सारा। इसको क्या कहते हैं जानो? स्पिनर। हाँ स्पिनर। ये इसका एक प्राइस है 40 रुपया। 40 रुपया। हाँ इसको रात में फटाएंगे, ज्यादा अच्छा लगेगा दोस्तों। और ये है चरखी। इसका 1 रुपया। इसका प्राइस है 5 रुपया। जो वो क्या है? ये अरे वो वाला हाँ ये वाला। सेल। अच्छा ये आसमान में जाकर फटेगा। ये 2 बार फटेगा। दोस्तों ये आसमान में जाकर 2 बार फटेगा। अच्छा 2 बार फटेगा? 2 बार नहीं, 1 बार ही फटेगा, तारा हो जाएगा। अच्छा वो उसमें वो बड़ा वाला बक्सों में क्या है? नहीं वो सुपर लाइट वाला लिखा है। ये है नया कलर में आता है। ये देखो। अच्छा और वो सिलेंडर वाला जो चीज? सिलेंडर। अच्छा ये तुबड़ी है। इसका प्राइस है 30 रुपया। एनाकोंडा बम। हाँ। अच्छा इसको फटाने के बाद एक ऐसा होता है। इसको ये जलाने के बाद वो बड़ा बड़ा सांप निकलता है ना वो? अच्छा ये भी नया आइटम है। ये भी नया आइटम है। ये भी नया आइटम है। और ये भी नया आइटम है। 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 तो कितने बजे से आपका प्रोग्राम स्टार्ट होगा? 7-8 बजे इसका प्रोग्राम शुरू होगा। 10 बजे से खत्म होगा। अच्छा ठीक है, अब थैंक यू बोल दीजिए सबको, व्यूअर्स को। दोस्तों अभी के लिए गुड बाय, टाटा, बाय बाय, नमस्कार, थैंक यू।